वह एक महान गायक ही नहीं थे, इस धरती पर आए स्वरों के गंधर्व ही थे। अपनी सुरीली मखमली आवाज़ से उन्हें पाई इस दुनिया की हर दौलत और शोहरत, लेकिन कभी भी उन्हें अहंकार छू न पाया। सरहद पर के अपने छोटे से गांव के रिवाजों को, भाईचारे को और इंसानियत को वह कभी भुला न पाए। आइए मेरी कविता के जरिए आज का दिन रोशन करे रफ़ी साहब की यादों में, जहाँ सुर उनके शरण में जाते थे और भाव गहराई से गुंजन करते थे। जहाँ सुर उनके शरण में जाते थे और भाव गहराई से गुंजन करते थे। जो फनकार अपने हर गाने को अपनी मखमली आवाज़ से एक अलग पहचान जो देते थे। जहाँ सुर उनके शरण में जाते थे और भाव गहराई से गुंजन करते थे। जो फनकार अपने हर गाने को अपनी मखमली आवाज़ से एक अलग पहचान जो देते थे। जो फनकार अपने हर गाने को अपनी मखमली आवाज़ से एक अलग पहचान जो देते थे। हर गाने में बुनते थे उनकी आत्मा से निकले स्वर्गीय स्वरों में। हर गाने बुनते थे उनकी आत्मा से निकले स्वर्गीय स्वरों में। उनके गाने हमेशा के लिए बस जाते थे सुनने वाले हर श्रोताओं के दिलों में। हर गाने बुनते थे उनकी आत्मा से निकले स्वर्गीय स्वरों में। उनके गाने हमेशा के लिए बस जाते थे सुनने वाले हर श्रोताओं के दिलों में। विनम्रता का वरदान जो उन्हें जन्म से मिला था, विनम्रता का वरदान जो उन्हें जन्म से मिला था। सुंदर सी हंसी से उनका चेहरा हमेशा खिलता था। विनम्रता का वरदान जो जन्म से उन्हें मिला था, सुंदर सी हंसी से उनका चेहरा हमेशा खिलता था। पंजाब के एक छोटे गांव में जन्मे वह बच्चे का प्रवास बड़े भैया की नाई की दुकान चलाने से शुरू हुआ था। विनम्रता का वरदान जो जन्म से उन्हें मिला था, सुंदर सी हंसी से उनका चेहरा हमेशा खिलता था। पंजाब के एक छोटे गांव में जन्मे वह बच्चे का प्रवास बड़े भैया की नाई की दुकान चलाने से शुरू हुआ था। रोजाना एक फकीर जो दुकान से गुजरते गाते सुनते ही उनके अंदर का कलाकार जाग उठा था। रोजाना एक फकीर को दुकान से गुजरते गाते सुनते ही उनके अंदर का कलाकार जाग उठा था। वो फकीर ने ना उन्हें सिर्फ गाने का वरदान दिया, खुश मिजाज फकीरी अंदाज उनके दरिया दिली में हमेशा के लिए बसाया था। रोजाना एक फकीर को दुकान से गुजरते गाते सुनते ही उनके अंदर का कलाकार जो जाग उठा था। वो फकीर ने ना उन्हें सिर्फ गाने का वरदान दिया, खुश मिजाज फकीरी अंदाज उनके दरिया दिली में हमेशा के लिए बसाया था। हर गाना गाने के पहले वो उस गाने के शास्त्रीय अंगों का बारीकी से अध्ययन करते थे। रागों की महफिल जमाए कंठ से निकले सुमधुर स्वरों में हर शब्दों को हृदय के भावों में घोलते थे। हर गाना गाने के पहले वो उस गाने के शास्त्रीय अंगों का बड़ी बारीकी से अध्ययन करते थे। रागों की महफिल जमाए कंठ से निकले सुमधुर स्वरों में हर शब्दों को हृदय के भावों में घोलते थे। उनकी आवाज़ में समाई थी तरलता और हर स्वरों में गूंजती थी नदियों की बहती धारा की निर्मलता। उनकी आवाज़ में समाई थी तरलता और हर स्वरों में गूंजती थी नदियों की बहती धारा की निर्मलता। उनके गानों को सुनते ही जैसे श्रोताओं के मनों में फूलों का बगीचा ही जैसे खिलखिलाता। उनकी आवाज़ में समाई थी तरलता और हर स्वरों में गूंजती थी नदियों की बहती धारा की निर्मलता। उनके गानों को सुनते ही जैसे श्रोताओं के मनों में फूलों का बगीचा ही जैसे खिलखिलाता। वो गाए भजन में शांत प्रसन्न ईश्वर की प्रार्थना या प्रेमवीर की प्यार से उछलती संवेदना। कभी बिरहा की वीरानी तड़फने तो कभी हर्षोल्लास से भरा नृत्य के ठेके पर नाचता हुआ गाना। वो गाए भजन में शांत प्रसन्न ईश्वर की प्रार्थना या प्रेमवीरों की प्यार से उछलती संवेदना। कभी बिरहा की वीरानी तड़फने तो कभी हर्षोल्लास से भरा नृत्य के ठेके पर नाचता हुआ गाना। हर एक भावों को बड़े सहजता से साझा करता था उनका हर एक गाना। उनके स्वरों में आए हर नज़्में
श्रोताओं को करते थे हमेशा दीवाना। हर एक भावों को बड़े सहजता से साझा करता था। उनका हर एक गाना, उनके स्वरों में आए हर नज़्मे श्रोताओं को करते थे हमेशा दीवाना। मोहम्मद रफ़ी साहब एक गायक नहीं, गाने का एक विश्वविद्यालय था। मोहम्मद रफ़ी साहब एक गायक नहीं, गाने का एक विश्वविद्यालय था। उनके गले से निकले हर स्वरों ने अमरत्व का वरदान जो पाया था। मोहम्मद रफ़ी साहब एक गायक नहीं, गाने का एक विश्वविद्यालय था। उनके गले से निकले हर स्वरों ने अमरत्व का वरदान जो पाया था। शहंशाह तरन्नुम ने अचानक से ली इस धरती से विदाई, दूसरे रफ़ी साहब हम ना पाएंगे कहीं। शहंशाह तरन्नुम ने अचानक से ली इस धरती से विदाई, दूसरे रफ़ी साहब हम ना पाएंगे कहीं। सदियों तक श्रोताओं के मनों से एक ही आवाज़ गूंजती रहेंगी, अभी ना जाओ छोड़कर ये दिल अभी भरा नहीं। शहंशाह तरन्नुम ने अचानक से ली इस धरती से विदाई, दूसरे रफ़ी साहब हम ना पाएंगे कहीं। शहंशाह तरन्नुम ने अचानक से ली इस धरती से विदाई, दूसरे रफ़ी साहब हम ना पाएंगे कहीं। सदियों तक श्रोताओं के मनों से एक ही आवाज़ गूंजती रहेगी, अभी ना जाओ छोड़कर ये दिल अभी भरा नहीं। सदियों तक श्रोताओं के मनों से एक ही आवाज़ गूंजती रहेगी, अभी ना जाओ छोड़कर ये दिल अभी भरा नहीं। अभी ना जाओ छोड़कर ये दिल अभी भरा नहीं। जहाँ सुर उनके शरण में जाते थे और भाव गहराई से गुंजन करते थे। जहाँ सुर उनके शरण में जाते थे और भाव गहराई से गुंजन करते थे। जो फनकार अपने हर गाने को अपनी मखमली आवाज़ से एक अलग पहचान जो देते थे। जो फनकार अपने हर गाने को अपनी मखमली आवाज़ से एक अलग पहचान जो देते थे। जहाँ सुर उनके शरण में जाते थे और भाव गहराई से गुंजन करते थे। जो फनकार अपने हर गाने को अपनी मखमली आवाज़ से एक अलग पहचान जो देते